दोस्तों आज हम जिन पेशेंट को दिखाने जा रहे हैं उनको सीजर पड़ा था अपने घर पे। सीजर मतलब उनको दौरे पड़े थे अपने घर पर, और दौरे उनको इस कंडीशन में पड़े थे कि वो पूरी तरह से बेहोश हो गए थे। उनका कोई होश नहीं था, उनको सांस लेने में बहुत दिक्कत आ रही थी। मतलब कंडीशन कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा दिक्कत वाली आ गई थी। तब उनको अर्जेंट में हॉस्पिटल लाया गया तो डॉक्टर ने यहाँ पे उनको तुरंत एकदम इफ़ी ट्यूब होती है, एंडोटैकल ट्यूब होती है, उसको डाला और उसको वेंटिलेटर रखा। आज आप इनको देख सकते हैं कि पूरी तरह से स्वस्थ है। इनकी वेंटिलेटर वाली मशीन है वो पूर्ण रूप से हटा दी गई है। अब उनको कोई तरह से कोई भी दिक्कत नहीं है, आप देख सकते हैं। तो ऐसे ही आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, अपना ट्रीटमेंट जो चलता है आपको दवाई का ध्यान रखें, और ऐसे ही शॉर्ट वीडियो देखने के लिए, हॉस्पिटल की नॉलेज जानने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। प्लीज़ मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। नोटिफिकेशन